बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैज़ान अहमद। आज आपके लिए एक सिंपल सी बहुत बेहतरीन विंटर स्पेशल रेसिपी कहवा बनाना सिखा रहा हूं मैं आपको आज, जो खांसी, नज़ले और ज़ुकाम के लिए बहुत अच्छा है, बहुत मुफीद है। जो चीज़ें इसमें मैं यूज़ करूंगा वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप साथ साथ मैं जो डालता रहूँगा बताता रहूँगा। ग्रामेज जो भी चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा। इसमें सबसे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। हम चलते हैं क्विकली अपनी रेसिपी की तरफ। हमारा नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले मैं थोड़ा सा पुदीना, एक डंडी, ये खांसी नज़ले के लिए बहुत अच्छा है सर्दियों में। दालचीनी की स्टिक छोटी सी एक, सबसे खांसी के लिए सबसे मेन चीज़ मोलट्ठी की इतनी छोटी सी स्टिक मैं 2 कप बना रहा हूँ। इसके बाद इलायची, छोटी इलायची 2 दाने, लौंग 1 अदद। इसको आपने थोड़ी देर पकने देना है। इसके साथ ही मैं इसमें सब्ज़ पत्ती डाल रहा हूँ। आप इसमें चीनी ऐड कर लें, आप इसमें गुड़ ऐड कर लें, आप इसमें शहद ऐड कर लें। बहुत फ़ायदेमंद है ये कहवा। थोड़ा सा इसमें हम सौंठ का थोड़ा सा पीस डालेंगे हम इसमें। अब इसके बॉइलिंग टेम्परेचर का इंतज़ार करते हैं, इसका रंग भी चेंज हो जाएगा। इसको आपने तकरीबन 10 से 15 मिनट तक पकाना है। 3 कप पानी डालेंगे तो 2 कप बचेगा। तो मैं इसमें अब एज़ रिक्वायर्ड चीनी ऐड कर रहा हूँ। अपने हिसाब से आप गुड़ डाल लें इसमें या शहद डाल लें। ये बॉइलिंग टेम्परेचर पे आ गया, रंग देखें चेंज हो गया है। आपने कप में डालना है तो पत्ती के साथ डाल लेंगे तो स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और ज़्यादा। बाकी आपकी मर्ज़ी है, वैसे छान लें। 2 मिनट और पकाएंगे इसको हम। ये माशाल्लाह हमारा कहवा रेडी हो गया है। अब इसको हम एक कप में सर्व करते हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा ये बेहतरीन कहवा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के लिए बहुत बेहतरीन है। आपने ज़रूर ट्राई करना है और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।